हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। तो आज हम लोगों के पास एक्टिवा 4 गाड़ी है जिसको हम लोग कम्प्लीटली रिस्टोर करने वाले हैं। और इसका जो कलर होने वाला है वो जो BS6 में अभी एक्टिवा 6G में जो गाड़ी आ रहा है मैरून कलर, उसमें हम लोग इसको कम्प्लीटली पेंट करने वाले हैं। और इसमें जो पार्ट्स हम लोग चेंज करेंगे वो तो कुछ ऐसा लग नहीं रहा है चेंज के लायक, लेकिन आगे का नोच जो टूटा हुआ है उसको चेंज करेंगे, पीछे का 2 लोगो चेंज करेंगे, एक्टिवा जो लिखा हुआ रहता है उसको, नया वाला 6G जो लोगो आ रहा है उस वही वाला लगाएंगे। बाकी 3G वगैरह ये सब नहीं कुछ लिखा रहेगा, बाकी जो गाड़ी में रहेगा एज इट इज़ वही रहेगा। तो चलिए बिना किसी देरी के गाड़ी को डिसमेंटल करते हैं। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें।
तो फाइनली गाड़ी हम लोगों का यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। कंप्लीट होने के बाद का जो रिजल्ट है वो आप लोग देख सकते हो कि कैसा गाड़ी बन के आया है। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर कर दें। और आप लोग भी अपना गाड़ी में पेंट करवाना हो या कोई पार्ट्स की जानकारी लेना हो तो वो हम लोग से कॉन्टैक्ट वगैरह कर सकते हो। इंस्टाग्राम में भी अपने मेरा कॉन्टैक्ट नंबर भी दिया हुआ है, वहाँ से भी आप लोग कर सकते हो। बात कर लेते हैं इसमें क्या क्या चेंजेस किए हैं। तो फ्रंट का एक नोज चेंज किए हैं और एक्टिवा का दोनों लोगो चेंज किए हैं। और बाकी गाड़ी में कुछ नहीं चेंजेस हुआ है, जो है वही लगा हुआ है। और आप लोग को भी अपना गाड़ी में पेंट करवाना हो तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी, व्हाट्सअप नंबर या फिर कॉल कॉन्टैक्ट के लिए नंबर दिया हुआ है।